मैं आपके लिए आलू से बनने वाले स्नैक्स की बहुत ही आसान और मज़ेदार सी रेसिपी लेके आई हूँ। आइए रेसिपी की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। सबसे पहले हमने एक बाउल मैदा ले लिया, 1 टेबल स्पून ज़ीरा ऐड कर लिया, हाफ टेबल स्पून अजवाइन, 2 टेबल स्पून कुकिंग ऑयल चम्मच की मदद से मिक्स कर लेना है, हाफ टेबल स्पून नमक। अब इसकी डो तैयार कर लेनी है। डो तैयार हो चुकी है, इसको 15 मिनट के लिए रख देना है। अब मैं आलू वाला मसाला तैयार कर लूँगी। यहाँ मैंने 4 अदद आलू लिए हैं, इनको मैंने मैश कर लेना है। आलू मैश हो चुके हैं। अब मैं इसमें 1 अदद प्याज ऐड करूँगी और साथ ही सब्ज़ धनिया ऐड कर लूँगी। हाफ टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च, हाफ टेबल स्पून नमक, हाफ टेबल स्पून ज़ीरा। अच्छे से मिक्स कर लेना है। आलू वाला मसाला रेडी हो चुका है, इसको ढककर 5 मिनट के लिए रख दूँगी। 15 मिनट हो चुके हैं, तो अब हम अपनी डो की तरफ चलते हैं। अब मैंने डो को रोटी की शक्ल में बेल लिया। रोटी तैयार हो चुकी है। याद रहे कि रोटी को आपने गोल बेलना है। आलू वाला जो मिक्सचर तैयार किया था वो इस पर लगा लेना है। अब मैं इस पर चीज़ ऐड करूँगी। छुरी की मदद से ट्रायंगल की शेप देनी है। अब मैं इनको रोल करके शेप तैयार कर लूँगी। स्नैक्स तैयार हो चुके हैं। अब इसको हम कोड़ों की तरह फ्राई कर लेंगे। मेरी फ्राई होने वाली वीडियो डिलीट हो चुकी थी, तो इसलिए मैं आपके साथ शेयर नहीं कर सकी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप देख सकते हैं फ्राई हो गए, ये इस तरह तैयार होते हैं। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। जुड़े रहिए हमारे साथ। हमारे आने वाली नई वीडियो के लिए दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।